दोस्तों आमतौर पर आपने सुना होगा कि हमारे बॉडी के कुछ फंक्शंस कभी भी स्टॉप नहीं होते, जैसा कि रेस्पिरेशन और हार्ट बीट है। लेकिन बाज़ औक़ात एक ऐसी सिचुएशन भी आती है जब हमारे बॉडी के सारे फंक्शन जो हैं ये स्टॉप हो जाते हैं कुछ नैनो सेकंड्स के लिए। ये तब होता है जब हम स्नीज़ करते हैं या जब हमें छींक आती है, तब हमारी रेस्पिरेशन और हार्ट बीट भी कुछ नैनो सेकंड्स के लिए स्टॉप हो जाती है। लेकिन बाद में दोबारा ही जब हम अपनी नॉर्मल पोजीशन में वापस आते हैं तो ये कंटिन्यूसली जो है ये चलना शुरू हो जाती है। इसीलिए जब हम छींकते हैं तो बाद में अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं। इसकी वजह यह है कि हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमारी ज़िंदगी वापस लौटाई।